रामू के पैरों तले जमीन खिसक गई। उसका मुंह खुला रह गया, शब्द जैसे गले में अटक गए। अरे ये क्या हो रहा है? बैल बोल रहा है। हे भगवान, कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा? ये भगवान। कनकपुर गांव के कोने में दो भाई रहते थे, रामू और शामू। बाप दादाओं से मिला छोटा सा खेत और एक एक बैल ही उनकी पूंजी थी, पर स्वभाव ऐसा कि दोनों एक दूसरे से बिल्कुल उलट। रामू सुबह तड़के उठता, बैल को दुलारता, खेत में पसीना बहाता। वहीं शामू दिन चढ़े तक खाट पर लोटा करता और उठ भी जाए तो बस ताना मारना या गप्पे लड़ाना। सुबह का समय था। रामू अपने आंगन में आया, बैल की रस्सी खोली, उसके गले पर हाथ फेरते हुए बोला, ओ मोती, अरे मोती मोती, ओ मोती, उठो भैया। अरे देखो तो, पूरब से सूरज निकल पड़ा। खेत में हमें काम भी करना है। पहले तुम्हें घास दूंगा, पानी पिलाऊंगा, फिर आराम से खेत में चलेंगे। अरे भाई, तुम भी तो मेरी तरह मेहनत करते हो, तो खाना भी उसी हिसाब से खाओगे ना। ओ मोती। उधर घर के भीतर से खर्राटों की आवाज आ रही थी। वो शामू था। करवट बदलते हुए आंखें मलकर बाहर झांका, देखा कि रामू बैल को दुलारते हुए पानी पिला रहा है। अरे किस्मत, ये रामू पागल हो गया है क्या? सुबह का चैन छोड़कर बैल के आगे पीछे घूम रहा है। लगता है इसे बैल नहीं, अपनी बीवी समझ बैठा है। क्या करूं? वो खाट से खिसटकर बाहर आया और मुंह पर हंसी उड़ाते हुए बोला, अरे ओ रामू, ए रामू, इतना प्यार क्यों लुटा रहे हो भाई जानवर पर? हैं? देख ले, ये तेरे लिए महल नहीं बनवाएगा। आखिर बैल है, बैल ही रहेगा, कभी गाय की तरह दूध नहीं देगा। तेरे दिन रात की मेहनत से भी बस रोटियां ही आएंगी। कोई राजा रजवाड़ा नहीं बन जाएगा बैल घसीट घसीट के तू। रामू ने शांत चेहरे से उसकी तरफ देखा और नरमी से बोला, अरे भाई, तुझे हंसी आती है, लेकिन मैं सच कहता हूँ, बैल भी तो हमारा परिवार है ना। खेत वही जोतेगा, अनाज वही उगाएगा, 2 वक्त का पेट भरना इन्हीं के भरोसे है। अब इनको प्यार नहीं दूंगा तो किसे दूंगा? प्यार दूंगा तो भगवान भी मेरे ऊपर कृपा करेंगे। शामू ने तिरस्कार से हंसी उड़ाई। अरे धार, मैं तो ऐसा पागलपन कभी ना करूं। बैल को प्यार? कोई लड़की है क्या जो उससे प्यार करेंगे? बैल की सेवा करके कोई राजा नहीं बनता। मेरा तो बस चले, इसे तो मैं बेच डालूं और पैसों से हफ्ते भर चौपाल में बैठकर मस्त जलेबी समोसा दबाऊंगा मैं। एक तू है कि पागल बना फिर रहा है इस बैल का, जैसे तुझे प्यार हो गया है बैल से। बैल का दास नहीं तो। दोनों भाइयों में यही अंतर था, एक मेहनती, दूसरा आलसी और लालची। दोपहर चढ़ाई, राम बैल को खेत की ओर ले गया। धूप तप रही थी। शामू पेड़ की छांव में जा बैठा और आराम से कश मारने लगा। दूसरी ओर रामू मिट्टी में पसीना बहा रहा था। शामू ने दूर से जोर जोर से पुकारा, ए रामू, ए
अरे रामू, अरे इतनी गर्मी में तू मिट्टी में क्यों पागल हो रहा है? आ इधर पेड़ की छांव में बैठ, मजे से बैठ, गप्पे शप्पे लड़ाते हैं। खेत खलिहान भगवान के भरोसे चलता है। अरे रामू, तू चाहे जितना भी खून पसीना बहा ले, होगा वही जो किस्मत में लिखा है। रामू ने सिर उठाया और मुस्कुराकर जवाब दिया, भाई किस्मत उन्हीं की चमकती है जो मेहनत करते हैं। भगवान भी उसी का हाथ थामता है जो धरती को पसीने से सींचता है। भाई तू चाहे जितना भी आराम कर ले, पर अनाज तो खेत में हल चलाकर ही मिलेगा। किस्मत को दोष देने से खेत हरा नहीं होता। मेहनत करो मेहनत। चल मोती। शामू ने मुंह पिचकाया और मन ही मन बड़बड़ाया, देख लूंगा मैं तुझे। जब मेरे खेत में फसल खड़ी होगी तब मैं भी तुझ पर हंसूंगा। आज तू मुझ पर हंस रहा है ना, कल मैं तुझे गांव भर के सामने नचाऊंगा, तब देखना बेटा। रामू बैल से बातें करता हुआ खेत जोत रहा था। आराम से मोती। मोती, अब देख, तू भी तो मेरे साथ मेहनत करता है। तेरे बिना तो मैं अधूरा हूँ। चल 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 चल। थोड़ा सा चल मोती, थोड़ा सा और काम, फिर बैठ कर करेंगे आराम से, ठीक है ना? बैल ने जैसे ही उसकी बात समझी, आंखें झपकाईं और गर्दन जोर से हिलाई। रामू ठिठक कर देखता ही रह गया। हे भगवान, ये तो एकदम ऐसे मेरी बात का जवाब दे रहा है गर्दन हिलाकर, जैसे सब समझ गया हो। ओ, कहीं सचमुच मेरे मोती में कोई रहस्य तो नहीं? शाम ढल गई। खेत समतल और मुलायम हो गया था। रामू ने बैल को दुलारते हुए कहा, धन्यवाद मोती, आज तो तूने कमाल कर दिया। मजा आ गया। तेरे बिना ये खेत कभी इतना अच्छा बन ही नहीं पाता। अब बस कल सुबह फिर जल्दी चलेंगे और नई क्यारी बनाएंगे। तेरी मेहनत के बिना पूरी की पूरी खेती ही अधूरी है। बैल ने जोर से हूं की आवाज की। रामू के चेहरे पर आश्चर्य और खुशी दोनों तैर गए।